बदलेंगे, इसको खोलते हैं। ये हो गया स्पेंडल। नल रिपेयरिंग करने का तरीका अगर आप लोग को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, फॉलो कीजिए, वीडियो को दूर दूर शेयर कीजिए, जो कि आपका नल ठीक हो सकता है, स्पेंडल बदला सकता है। ठीक है, न्यू नल नहीं बदलना, स्पेंडल बदलना। ठीक है, 150 रुपया में 1000-1200 का नल का बचत हो सकता है। तो दबा के लाइक शेयर कमेंट कीजिए। तो